बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम हिना है और ये मेरा टाइपिंग टेस्ट है। यस बेटा, आपसे एक सवाल हमने करना है। आप मुझे बता दें कि इन पेज को किस कंपनी ने बनाया है? कंसेप्ट सॉफ्टवेयर। शाबाश बेटा, आप अपनी टाइपिंग करना स्टार्ट कर दें। यस जी, लॉन्ग पैराग्राफ आप लिखेंगी और देखते हैं कि आप हमें क्या स्कोर देते हैं। शाबाश। वेरी गुड जी। 48। यस बेटा, 48 आपकी स्पीड है। 50 से थोड़ी स्पीड कम रह गई है, तो ये आपके नंबर जो है वो 25 में से 20 नंबर होंगे। ठीक है जी, थैंक यू बेटा, थैंक यू।